अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप जहाँ कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मौसम भी बड़ा अच्छा था और मैं भी जान बना के आ गई हूँ आपके पास। तो आज मैं आपको करवाने वाली हूँ अपना फ्रिज टूर, मिडिल क्लास फैमिली फ्रिज टूर। अच्छा ये बात तो तय है, मिडिल क्लास फैमिली फ्रिज की दूसरे की चमड़ी उधेड़ ले, फ्रिज के ऊपर का जो कवर है नया नवेरा वो नहीं उधेड़ती। ये बच्चों ने ही उधेड़ा है, बच्चों ने इसको हटाया और ये तो लगा ही रहता है हमेशा, यानी साइड बाय साइड। ये लेंगे थोड़ा सा आपको ये दिखा दूँ, चेंज ओवर लगा हुआ है 2 मीटर्स का बिल को बैलेंस करने के लिए। अच्छा जी, आ जाते हैं फ्रिज की तरफ। तो फ्रिज के इर्द गिर्द तो ये बच्चे हर वक्त मंडलाते रहते हैं 24 घंटे। इनको हटाना पड़ता है ज़बरदस्ती, जैसे फ्रिज में पता नहीं कौन सा ख़जाना है। ये ले जी ऊपर वाले पोर्शन में आ जाते हैं और डीप फ्रीज़र में ये मैंने क्या रखा है, ये मैंने पिज़्ज़ा डो बना के रखी हुई है होममेड। हाँ जी, और ऊपर ये तो तमाम के तमाम ये जो आपको सिल्वर के स्टील के बर्तन नज़र आ रहे हैं, ये पानी से भरे हुए हैं, यानी बर्फ़ जमाई हुई है, बर्फ़ पी जाती है। गिलास बंदे ये दूध है और ये बीफ है, बीफ के 3 पैकेट हैं और ये मटन के 2 पैकेट रखे हुए हैं, पैकेट्स बना के रख दिए थे। और ये है जी मिरिंडा, क्योंकि हम चल रहे हैं तो हमने पीनी है अपनी कोला की है और बिल्कुल बाइकआउट मुकम्मल कर दिया। एक ये ग्लास में ग्लास में दूध रखा हुआ है और ये थोड़ा बचा हुआ दही है, ये थोड़ा बचा हुआ पनीर है और ये है चॉकलेट बार जो मैं अपने बच्चों को केक वगैरह बना के देती हूँ तो उसके लिए रखा हुआ है। ये तो हो गया ऊपर वाले फ्रिज का टूर। हाँ, एक और मज़े की चीज़ आपको डीप फ्रीज टमाटर तो दिखाया नहीं, जो एमरजेंसी सेव रखते हैं हम। मिडिल क्लास की बात होती है, एमरजेंसी के लिए बड़ी चीज़ रखी होती है उन्होंने। अच्छा जी, ये हो गया मेरे ऊपर वाले फ्रिज का टूर। और ये आ जाते हैं नीचे के टूर पे। ये क्रोसेंट एक बचा था जो नहीं खाया, माज ने थोड़ा ख़राब किया और रखा हुआ था। ये चावल ऑफिस से बच के आए थे, ये चावल रात के बचे हुए रखे हुए हैं और ये दही रखा हुआ है बचा हुआ और ये चीनी डाला हुआ दही जो मेरे बच्चों ने नहीं खाया वो भी मैंने वापस रख दिया था। ये कुछ क्रोसेंट अभी रखे हुए हैं, मज़ीद क्रोसेंट्स हैं ये। और ये देखिए मज़ीद 2-3 क्रोसेंट्स जो थे वो रखे खाए जाएंगे ये अभी। और पानी की बोतलें एज़ यूजुअल, गर्मी है इस बार मैंने पानी की बोतलें ज़्यादा नहीं रखी, मैंने कूलर में पानी डालना शुरू कर दिया। और एक सफ़ेद आटा गुंदा हुआ है, एक लाल आटा गुंदा हुआ है, ये बचा हुआ सालन है रात का, चने का सालन है। और ये जो है जामे शीर मिडिल क्लास फैमिली की जान। और ये बजूरी का शरबत है, हमदर्द का है। और ये पानी की बोतल, सिंपल पानी की बोतल, वो फ़िल्टर्ड है, ये बॉयल्ड है, इसलिए अलग अलग रखी हैं। आ जाते हैं सब्ज़ी के पोर्शन में। तो एक टमाटर, कुछ टमाटर मैं डीप फ्रीज़ करती हूँ, कुछ फ्रेश होते हैं क्योंकि फ्रेश टमाटर की बात अलग होती है। खीरे है और जो है इसके अंदर क्या है, अब इसके अंदर मैंने केले थे, 2-3 दिन पुराने केले हैं, कुछ नाशपातियाँ हैं और जो फ्रेश फलों में जो हमारे पास फल अवेलेबल थे वो थे मैंगोज़। और क्योंकि गर्मी है एंड एवरीवन लव मैंगो, मैंगो से फ्रिज भरा होना चाहिए, लव मैंगोज़। और ये मैंगोज़ थे जो मैंने बाद में सेट किए तो आपको दिखाए। अच्छा जी, अब आ जाते हैं डोर पे मैंने क्या क्या रखा है। ये अंडे हैं, नाश्ता हो चुका था, बचे हुए अंडे हैं। ये दही है जो फ्रेश आया है और ये काफ़ी दिन से जो क्रीम थी कुछ खानों में यूज़ हो चुकी है और बाकी बची हुई है। ये मैंने अपना फेस पैक बना के रखा हुआ था, कोरियन ब्यूटी फेस पैक। और ये है जैम और ये तो मेरे ख़्याल से आप सब करते होंगे, केचप पिज़्ज़ा के साथ, बर्गर के साथ जो भी बचा हुआ आता होगा ना, जो भी केचप वगैरह बचा तो वो फ्रिज में रख देते हैं। ये लीजिए जूसेस हैं और ये रोटी थी, रोटी मैं नहीं फेंकती, ये रीयूज़ हो जाती है रोटी। रिस्क बहुत मुश्किलों से हलाल कमाई होती है। ये लीजिए मायोनीज़ है, केचप है और ये क्या है, वनीला एसेंस जो मेरा बेटा केक में डलवा के मुझे एक्सपर्ट बना चुका है। ये आलू बुखारा है और ये इमली है। ये लें जी, मेरा फ्रिज टूर हो चुका है। उम्मीद है कि आप सबका फ्रिज भी मिडिल क्लास फ्रिज ऐसा ही होगा। अल्हम्दुलिल्लाह।
ये था सिंपली फ्रेश टूर व्लॉग। पसंद आया तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर हिट कर लीजिएगा। मेरी तरफ से आप सबको अल्लाह हाफिज़। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। जाते जाते मुझे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। एक बार फिर याद दिलाती हूँ, अल्लाह हाफिज़।